क्या आप जानते हैं कि तुलसी की पत्तियां आपकी चटनी को सिर्फ स्वादिष्ट ही नहीं बल्कि सेहतमंद भी बना सकती हैं। तुलसी में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं और सर्दी खांसी से बचाते हैं। यह आपके पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाती है, जिससे खाना आसानी से पच जाता है। और सबसे बड़ी बात, यह तनाव को कम करने में मदद करती है। तुलसी की चटनी के साथ सेहत और स्वाद का मजा लीजिए। तुलसी की चटनी, स्वाद के साथ सेहत।